पहाड़ों पर प्रलय की ऐसी तस्वीरें आपने नहीं देखी होगी। तबाही का ऐसा मंजर शायद ही पहले कभी आपकी नजरों से गुजरा होगा। बारिश ने पहाड़ों को किस कदर खोखला कर दिया है, तस्वीरें इसकी तस्दीक कर रही हैं। हिमाचल प्रदेश के चंबा में लगातार बारिश की वजह से पहाड़ पर बना हाईवे कटकर मलबे के ढेर में तब्दील हो गया। पूरा पहाड़ ऐसे नीचे गिरा जैसे कोई जलजला आया हो। लगातार हो रही बारिश की वजह से यहाँ रावी नदी की लहरें रौद्रकारी हो चली हैं और सब कुछ बहा ले जा रही हैं। भारी भरकम कंटेनर भी लहरों के जोर के आगे खिलौने साबित हो रहे हैं और नदी की चपेट में आकर बहते जा रहे हैं। कई जगहों पर उफनते नाले हाईवे के बीच से होकर बह रहे हैं। उफनती नदी की हाहाकारी लहरों का ये शोर शरीर में सिहरन पैदा कर रहा है। लहरों की रफ्तार ऐसी है कि देखकर किसी के भी रोंगटे खड़े हो जाएं। पहाड़ों से जमीन पर उतरती नदी की लहरें जैसे पागल हो गई हैं और तबाही बनकर जमीन पर झपट रही हैं। तस्वीरें हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले की हैं, जहां भारी बारिश के बाद फ्लैश फ्लड आई तो नदियां जैसे बेकाबू हो उठी। नदी की लहरें विनाशकारी बनकर टूट पड़ी और सब कुछ बहा ले जाने को बेताब हो गई। नदी का ऐसा रूप देखकर किनारे रहने वाले लोग दहशत में आ गए हैं। हिमाचल प्रदेश में भारी बारिश के बाद हर तरफ नदियों ने विकराल रूप धारण कर लिया है। कुल्लू में व्यास नदी जल तांडव मचा रही है। नदी की उफनती लहरें किनारे काटने लगी हैं। मनाली के पलचान इलाके में नदी के किनारे बने स्कूल की पुरानी बिल्डिंग लहरों का जोर झेल नहीं पाई और लहरों की टक्कर से मलबे के ढेर में तब्दील हो गई। नदी में पानी इतना बढ़ गया है कि कई इलाकों में बाढ़ के हालात पैदा हो गए हैं। कई इलाकों में लोग यमराज बनी लहरों के ऊपर लकड़ी के पुल के सहारे ही अपना सफर तय कर रहे हैं। लकड़ी का ये पुल ऐसा है जो कभी भी नदी की लहरों में समा सकता है। इसके साथ ही कुल्लू के शहरी इलाकों में भी सड़कें पानी से लबालब हो गई हैं। पालमपुर की तस्वीरें भी कुछ अलग नहीं है। यहाँ भी फ्लैश फ्लड ने दस्तक दी और यहाँ से निकलने वाली नदी की लहरें प्रचंडकारी हो गई। पहाड़ों पर बारिश, बाढ़ और भूस्खलन का ट्रिपल अटैक हुआ है। तस्वीरें हिमाचल प्रदेश के सोलन की हैं, जहां नेशनल हाईवे 22 पर वाहन उस वक्त बाल-बाल बच गए जब एक चट्टान दरककर बीच हाईवे पर आ गिरी। जिस वक्त ये लैंडस्लाइड हुआ उस वक्त हाईवे से वाहन गुजर रहे थे। हिमाचल प्रदेश में मॉनसून जाते जाते भी तबाही का तांडव मचा रहा है। बारिश, बाढ़ और भूस्खलन की शक्ल में पूरा प्रदेश कुदरत की तिहरी मार झेल रहा है।